आ जाइए क्लासिक 350। इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसमें जो हैंडल यहाँ से वहाँ घुमाते हैं तो ये आवाज़ करता है। देखिए इस तरीके से ये सुन सकते हो आप, ये आवाज़ एक कट कट आवाज़ कर रहा है। तो चलिए देखते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। शॉकर के नट बोल्ट तो टाइट कर लिया है, टी का भी मैंने टाइट कर लिया है। अब नीचे मडगार्ड और व्हील का जो बोल्ट है ये एक बार टाइट करके देखेंगे कि इससे हमारा प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं होता है। तो जानने के लिए बने रहे मेरे इस चैनल बुलेट मॉडिफिकेशन बाय मिस्टर शैलेश पे। तो चलिए हम देखते हैं अभी कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले हमें इसे टाइट करके देखना है, इस वाले बोल्ट को देखेंगे। कभी कभार ये लूज़ होगा तो एक्सल वॉइस आवाज़ करती है, तो इसे टाइट करेंगे। चलिए अभी चेक करते हैं एक बार हिला के। देखिए ये आवाज़ बंद हो चुका है। तो इसका मतलब ये है कि ये जो बॉटम का बोल्ट है वो नॉर्मल लूज़ होगा, उसकी वजह से ये एक्सल में प्ले आ जाने की वजह से ये नॉइज़ करता है। तो आपकी भी बाइक में इस तरह का कुछ प्रॉब्लम हो तो आप ऐसे सॉल्व कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय चैनल बुलेट मॉडिफिकेशन बाय मिस्टर शैलेश। थैंक यू वेरी मच।